ये हमारी गली में पानी जो है कितना कितना या मैं कहा आज तक कश्तियाँ चाहिए कश्तियाँ ओ मंगल बाजार भी डूबा हमारी घर भी डूबी हुई है अभी देख लो जी सुबह 9 बजे हुए आराम से चलो ये हमारे दरवाजे के आगे ड्यूटी बताओ जाए किधर जाए बारिश भी तूफानी बारिश रुक रही है।